गाइस आज हमारे बबलू ने नया मोबाइल लिया है, वो भी ओप्पो का न्यू मोबाइल आ गया है। न्यू कॉल। अरे बबलू ने भाई आज नया मोबाइल लिया है भाई। आज बबलू पेंटे बांटेगा है बबलू। अरे गाइस आज देखो बबलू ने नया फोन लिया है, ओप्पो का लिया। कौन सा लिया है? ओप्पो का लिया है भाई, ओप्पो का। खेस रे। अरे वाह देख ले आज हमारे बबलू राजी है फुल। बबलू स्माइल तो कर दे यार। स्माइल करे मेरे भाई।